I, Ananya Chaudhary, welcome you all and wish you a very happy Republic Day. Every citizen of India must remember that he is an Indian and has every right in this country, but with certain duties. Rightly said by Sardar Vallabhbhai Patel. To remind us the passion of our freedom fighters, we have an inspiring speech by Ananya Pillamari of Class 10th. Children are the future of our country. Every child must know the rich history and glorious past of our country. This day is an occasion to celebrate India and the spirit of being Indian. We have the children of pre-primary wishing you a happy Republic Day, infused with unmatched love, respect and pride in their hearts for the country. The land which was once called the land of snake charmers to the land where world leaders are born. The land which was once regarded as it wouldn't survive without the rule of British over them is now the largest democracy in the world, an emerging world power and an economic giant. India has come a long way in 75 years of independence and 73 years of being a republic. A very happy Republic Day to you all. I am Ananya Pillamari from Class 10th A and I am here to speak on the occasion of Republic Day. In this land of ours, enriched by diversity with many festivals, our national festivals like the Republic Day are celebrated by everyone with great patriotic fervor. Ceremonial parades take place at Rajpath, medals are awarded to our brave soldiers, and people all around India celebrate our diversity. This year, special appreciation is also given to our frontline workers, the farmers, soldiers, scientists, doctors, nurses, paramedics, sanitation workers, and others who are fighting the enemy just like how freedom fighter fought the British and gave us the freedom we deserve. 26 January, this day reminds us of the sacrifice done by our freedom fighters, and it also reaffirms our commitment to unity in diversity, fraternity and equality among all citizens. When India became independent, our country did not have its own constitution and in total was dependent on the Colonial Government of India Act 1935. Until the adoption of Constitution in 1950, India's head was a British king. After many discussions and consideration, a committee headed by Dr. B.R. Ambedkar submitted a draft of Indian Constitution, which was adopted on November 26, 1949 and officially came into effect on January 26, 1950. India enjoyed the true strength of independence when the Indian Constitution finally came into force, which declared us as a sovereign, democratic and republic state. This constitution gave the Indian citizens the power to administer themselves by opting for their own government. This constitution gave us our basic rights and duties as a citizen. 26 January owes its significance to the Indian constitution that was espoused on this day. I would like to conclude my speech by saying, to move forward and continue to build this nation, we should not forget or leave behind the foundations on which our country is built. So we should continue to respect these basic principles and values given to us by our amazing constitution. A very happy Republic Day to you all. Jai Hind. Happy Republic Day all. Ae Watan, Mere Watan. Ae Watan, Mere Watan. Ae Watan, Watan Mere Abaad Rahe Tu. ऐ वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, मैं जहाँ रहूँ जहाँ पे याद रहे तू, मैं जहाँ रहूँ जहाँ पे याद रहे तू, ऐ वतन मेरे वतन, ऐ वतन मेरे वतन, तू ही मेरी मंजिल है पहचान तुझी से, तू ही
सने से आते हमें तड़पाते वो चिट्ठी आती है तो पूछ जाते के घर कब आओगे के घर कब आओगे के गाँव कब आओगे के तुम ये सुना सुना है मैं गया जहाँ भी बस तेरी याद थी जो मेरे साथ थी मुझको तड़पाती रुलाती सबसे अच्छे यारी यारी तेरी सूरत सूरत प्यार है बस तेरा प्यारे मास से सला in schools and in colleges we see
Janagana Mana in schools and in colleges. We organize drama and also we organize music, dance, and so many different kinds of types of things we organize. It is a very happy, beautiful and proud day for our country. It is also very respect, happiness and very nice for our country, and it is also a very proud day for our country. Happy Republic Day! Jai Hind, Jai Bharat! As the atmosphere is filled with patriotic zeal, patriotic songs are the best source for encouragement and motivation. We have a melodious performance by the choir to inculcate the feeling of nationalism. This is surely going to make everyone sink into the depth of music. How lovely is the day, and so does the ambience and aura surrounding it. Aditi Suhag will give a Hindi speech to honor the great legends and those heroic souls who have sacrificed their valuable lives for India. Three, two, one, start. तुम समय की रेत पर छोड़ते चलो निशा, छोड़ते चलो निशा। तुम समय की रेत पर छोड़ते चलो निशा, छोड़ते चलो निशा। देखती तुम्हें जमीन, देखता है आसमां, देखता है आसमां। देखती तुम्हें जमीन, देखता है आसमां, देखता है आसमां। मारे मादा मेरे सा सारे सानी सानी गा, मारे मेरे मारे निसा सामरे मादा नीरे सा सारे सानी सानी दा मारे नीरे मारे नीसा। लिखते चलो नौजवान नित नई कहानियां, लिखते चलो नौजवान नित नई कहानियां। तुम मिटा दो ठोकरों से जुल्म की निशानियां, तुम मिटा दो ठोकरों से जुल्म की निशानियां। बल्कि तुम मशाल हो सबसे बेमिसाल हो, बल्कि तुम मशाल हो सबसे बेमिसाल हो। तिनके तिनके को बना दो जिंदगी का आशिया, तिनके तिनके को बना दो जिंदगी का आशिया, जिंदगी का आशिया, जिंदगी का आशिया। तुम समय की रेत पर छोड़ते चलो निशान, छोड़ते चलो निशान। देखती तुम्हें जमीन, देखता है आसमां, देख आसमान। सा मरे माधा निरे सा सारे सानी सानी दा मारे नीरे मारे निसा। सा मरे माधा निरे सा सारे सानी सानी दा मारे नीरे मारे निसा। ये निशान एक दिन जहान का अमन बने, ये निशान एक दिन जहान का अमन बने। ये निशान एक दिन प्रीत का चमन बने, ये निशान एक दिन प्रीत का चमन बने। हंसते हुए हम सफर, गाते चले हो निडर। हंसते हुए हम सफर, गाते चले हो निडर। आगे आगे बढ़ता चले जिंदगी का कारवा,
आगे आगे बढ़ता चले जिंदगी का कारवां, जिंदगी का कारवां, जिंदगी का कारवां। तुम समय की रेत पर छोड़ते चलो निशा, छोड़ते चलो निशा। तुम समय की रेत पर छोड़ते चलो निशा, छोड़ते चलो निशा। देखते तुम्हें जमीन, देखता है आसमां, देखता है आसमां। तुम समय की रेत पर छोड़ते चलो निशान, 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 छोड़ते चलो निशान। थैंक यू। छब्बीस जनवरी को आता हमारा गणतंत्र दिवस, जिसे मिलकर मनाते हैं हम हर वर्ष। इस विशेष दिन भारत बना था प्रजातंत्र, इसके पहले तक लोग न थे पूर्ण रूप से स्वतंत्र। इसके लिए किए लोगों ने अनगिनत संघर्ष, स्वतंत्रता प्राप्ति से लोगों को मिला नया उत्कर्ष। दुनिया के सबसे बड़े और सबसे जीवंत लोकतंत्र के 73वें गणतंत्र दिवस की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। विविधता से समृद्ध हमारी इस भूमि में कई त्योहारों के साथ हमारे राष्ट्रीय पर्व भी देशभक्ति के उत्साह के साथ मनाए जाते हैं। हम गणतंत्र दिवस के राष्ट्रीय त्योहार को उत्साह के साथ मनाते हैं और राष्ट्रीय ध्वज के प्रति सम्मान और संविधान के प्रति अपनी आस्था व्यक्त करते हैं। देश और विदेश में रहने वाले सभी भारतीयों के लिए यह दिन बहुत मायने रखता है। 72 साल पहले इसी दिन हम भारत के लोगों ने अपनाया, अधिनियमित किया और खुद को एक अनूठा संविधान दिया। हम सभी के लिए यह दिन संविधान द्वारा प्रतिपादित मूल मूल्यों पर विराम लगाने और उन पर विचार करने का भी है। हमारे संविधान की प्रस्तावना में उल्लेखित ये मूल्य न्याय, स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व हम सभी के लिए पवित्र है। इसका स्थायी पालन न केवल उन लोगों के लिए है जिन्हें शासन करना अनिवार्य है, बल्कि बड़े पैमाने पर लोगों के लिए है। यह अकारण नहीं है कि संविधान बनाने वाले बुद्धिमान लोगों ने इन 4 शब्दों को संविधान की शुरुआत में ही उस नींव को बनाने के लिए चुना जिस पर हमारे लोकतंत्र की इमारत टिकी। बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, महात्मा गांधी और सुभाष चंद्र बोस जैसे महान नेताओं और विचारकों का एक आकाश गंगा ने हमारे स्वतंत्रता संग्राम को प्रेरित किया। मातृभूमि के शानदार भविष्य के लिए उनके विविध सपने थे, लेकिन उनकी आकांक्षाओं में ये मूल्य समान थे, न्याय, स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व। मैं चाहता हूं हम इस इतिहास में और पीछे जाएं और पूछें कि इन मूल्यों में हमारे राष्ट्र निर्माताओं का मार्गदर्शन क्यों किया, और उत्तर स्पष्ट है। इस भूमि और इसके निवासियों ने अनादिकाल से इन आदर्शों को पोषित किया है। न्याय, स्वतंत्रता, बंधुत्व एवं समानता हमारे जीवन दर्शन के शाश्वत सिद्धांत हैं। वे इस सभ्यता के आरंभ से एक अटूट जंजीर के माध्यम से हमारे पास आते हैं। निस्संदेह प्रत्येक पीढ़ी का कार्य अपने समय के लिए इन मूल्यों के अर्थ की खोज करना है। जैसे कि स्वतंत्रता सेनानियों ने अपने समय में किया था, वैसे ही हमें आज के समय में करना। इन प्रमुख सिद्धांतों को हमारे विकास के मार्ग पर प्रकाश डालना चाहिए। पिछले वर्ष की प्रतिकूलताओं ने हमें केवल वही याद दिलाया है जो हमें हमेशा से अपने दिलों में गहराइयों से जाना है। मानवता की देखभाल और चिंता एवं बंधुत्व की भावना ने हमें सहस्त्रवादियों तक एक साथ रखा। हर क्षेत्र में भारतीय इस अवसर पर उठे और दूसरों को अपने सामने रखा। हम भारतीय मानवता के लिए जीते और मरते हैं। इस भारतीय आदर्श को महान कवि श्री मैथिली शरण गुप्त ने इन शब्दों में व्यक्त किया है। उसी उदार की सदा सजीव कीर्ति गूंजती, तथा उसी उदार को समस्त सृष्टि पूजती। अखंड आत्मभाव जो असीम विश्व में भरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। आत्मनिर्भर भारत अभियान वर्ष 2022 तक एक नए भारत को आकार देने के
आकांक्षाओं से अनुरूप है। जब हमारा देश 75 वर्ष का हो जाएगा, यह राष्ट्र की यात्रा में एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर होगा, क्योंकि हम प्रमुख लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए दृढ़ हैं। नए भारत के समावेशी समाज के निर्माण के लिए हमें शिक्षा, स्वास्थ्य, पोषण व चिंताओं के उत्थान और महिलाओं के कल्याण पर विशेष जोर देना चाहिए। विपत्ति अक्सर एक महान शिक्षक की भूमिका निभाती है। ये हमें मजबूत और अधिक आत्मविश्वासी बनाती है। इसी भरोसे के साथ भारत ने कई क्षेत्रों में काफी प्रगति, आर्थिक सुधार तेजी से जारी है और कानून के माध्यम से श्रम और कृषि के क्षेत्रों में लंबे समय से लंबित सुधारों के पूरक है। समान रूप से प्रमुख लेकिन अधिक जीवन को सीधा छूने शिक्षा में व्यापक सुधार है, जो लंबे समय से लंबित थे। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 परंपरा के साथ साथ प्रौद्योगिकी पर अपने बल के साथ एक नए भारत की नींव रखी, जो अंतरराष्ट्रीय मंच पर एक ज्ञान केंद्र के रूप में उभारने की इच्छा रखता है। यह सुधार छात्रों को जनजाति प्रतिभा को जगाने और जीवन की चुनौतियों के सामना करने के लिए उनके दिमाग पर प्रज्वलित करने का वादा करता है। इन सभी प्रयासों को शुद्ध परिणाम हमारे सामने है। इस अप्रत्याशित परीक्षा के लगभग 2 वर्ष के बाद भारत आज निराश नहीं बल्कि आत्मविश्वासी है। मंदी अस्थायी हो गई क्योंकि अर्थव्यवस्था ने अपनी गतिशीलता वापस ले ली। एक आत्मनिर्भर भारत ने COVID-19 के लिए अपना स्वयं का टीका बनाया है और अब एक बड़े पैमाने पर टीकाकरण अभियान चल रहा है, जो इतिहास में अपने तरह का सबसे बड़ा अभ्यास होगा। जैसे कि हम गणतंत्र दिवस की वर्षगांठ मना रहे हैं, हमें विदेशों में रहने वाले भारतीयों के बारे में सोचना चाहिए। विदेशों में भारतीयों के जीवन के विभिन्न क्षेत्रों में सफल हुए हैं, कुछ राजनीतिक नेतृत्व के उच्च स्तर पर बढ़े हैं, कुछ विज्ञान, कला, शिक्षा, नागरिक समाज और व्यवसाय में योगदान दे रहे हैं। प्रत्येक अपने नए स्वदेश और भारत का भी नाम रोशन कर रहे हैं। आपको आपके पूर्वजों की भूमि की ओर से गणतंत्र दिवस की बधाई। सशस्त्र बलों, अर्धसैनिक बलों और पुलिस के सदस्यों को मेरा अभिवादन, जो आमतौर पर अपने परिवारों से दूर रहकर यह त्योहार मनाते हैं। उन सभी जवानों को मेरी ओर से विशेष बधाई। एक बार फिर से आप सभी को गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। धन्यवाद। जय हिंद। म्यूजिक गिव्स सोल टू द यूनिवर्स, विंग्स टू द माइंड, फ्लाइट टू द इमेजिनेशन एंड लाइफ टू एवरीथिंग। वी हैव अ टैलेंटेड म्यूजिशियंस टू एनग्रोस एवरीवन विद स्पिरिट ऑफ पेट्रियोटिज्म विद देयर सोलफुल परफॉर्मेंसेस। एवरीथिंग इन द यूनिवर्स हैज रिदम। व्हेन अ डांस बिकम्स यूनिवर्स बिकॉज इट इज सो रियल एंड सो ऑनेस्ट, इट ट्रांसेंड्स एवरी डिफरेंस दैट वी हैव एंड रिमाइंड्स अस we are one human family. Now we have the dance performance which will engross everyone with the spirit of patriotism. Thank you.
सदके मैं जावा मेरी दिल जानिया मैं शीश झुकावा मेरी दिल जानिया तेरे नाम जो कर जावा कम है वो तू सारे जहां से प्यारी मेरे भारत की बेटी है सारे जहां पे भारी मेरे भारत की बेटी दिल जान है शान हमारी मेरे भारत की बेटी जीती रहो जीतती रहो टपके हर आंसू है अपना जो तेरे होठों पे ठहरे वो गीत अब अपना जो सीना तान के तू चल दे उठता है सर अपना जा जी ले अपनी जिंदड़ी सर पर हाथ है अपना तेरा जो भी है सपना अब जिम्मा है अपना सपने सच करने की तेरी बारी ओ तू सारे जहां से प्यारी मेरे भारत की बेटी है सारे जहां पे भारी मेरे भारत की बेटी Nation first, always first is the theme for India's 75th Independence Day. The need of the nation is to unite and work towards national progress. We have Rakhi Pokharna of class 11th to share her views on the same. Atmanirbhar Bharat is the vision of New India. It is a campaign for the economic revival and progress of the Indian economy. We have a presentation on Atmanirbhar during the times of COVID by Madhurima and Mehak, the students of class 12th. First, always first. Good morning everyone present here, myself Rakhi Pokharna, I'm studying in class 11C and today I'm going to say few words on this. Stressing on nation first, always first, Mantra Prime Minister Narendra Modi said on Sunday that as the country enters in 75th year of independence, every citizen should lead a Bharat Jodo Andolan in the same manner as Mahatma Gandhi had led the Bharat Chodo Andolan. In his monthly Mann Ki Baat radio broadcast, he noted that on coming August 15, India will enter its 75th year of independence and highlighted that Amrit Mahotsav is being celebrated throughout the country to mark that year. Just like Bapu led the Bharat Chodo Andolan, every Indian must lead to Bharat Jodo Andolan. It is our responsibility that we do our work in such a manner that it helps in uniting our country, which is full of diversities, our PM said. We have to move forward with nation first, always first, he asserted. Many programs in connection with Amrit Mahotsav are being run, the Prime Minister said, adding that the Ministry of Culture has started an initiative to maximum number of Indians sing the national anthem together. For this, a website rashtragan.in too has been created. With the help of this website, you can render the national anthem and record it, thereby getting connected with the campaign. Then, if in the days to come, you will get to see many such campaigns and efforts, he said. The Prime Minister urged people to keep encouraging and supporting Indian athletes participating in Tokyo Olympics. He called the people to support the Indian Olympics team on social media by joining the Victory Punch campaign, which has already begun. You also share your Victory Punch along with the team and cheer for India. Noting that on July 26, the nation will mark Kargil Vijay Diwas, the Prime Minister asked people of the country to pay tributes to those who made our nation proud. Thank you. Greetings. Today I, Madhurima Nayak, and I, Ms. Mehak Mathur,
of class 12D will be giving a presentation on Atmanirbhar Bharat during the times of COVID. Atmanirbhar Bharat Abhiyan or Self-Reliant India campaign is the vision of New India envisaged by the Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi. On 12 May 2020, our PM raised a clarion call to the nation, giving a kickstart to the campaign and announced the special economic and comprehensive package of the INR 20 lakh crores, equivalent to 10% of India's GDP, to fight COVID-19 pandemic in India. The aim was to make the country and its citizens independent and self-reliant in all senses. He outlined 5 pillars of the campaign: economy, infrastructure, system, vibrant demography, and demand. The finance minister further announced government reforms and enablers across 7 sectors under Atmanirbhar Bharat Abhiyan. India has faced the COVID-19 situation with fortitude and a spirit of self-reliance. And that is evident in the fact that from zero production of personal protection equipment, PPE, before March 2020, India today has created a capacity of producing a healthy amount of PPE kits daily. One of the most important factors in the fight with the virus was to empower the citizens with accurate information and enable them to take precautions as per the advisories being issued by different ministries. The COVID-19 Interministerial Notifications website serves this purpose efficiently by providing COVID-19 related notifications from various ministries in a format that is accessible, built using the S3 VAS framework, which is secure and scalable. Additionally, India has demonstrated how it rises up to challenges and uncovers opportunities therein, as manifested in the repurposing of various automobile sectors, industries to collaborate in the making of life-saving ventilators. The clarion call given by the Honorable PM to use these trying times to become Atmanirbhar, self-reliant, has been very well received to enable the resurgence of the Indian economy. I hope Mehak and I were successful in educating you a little bit about Atmanirbhar Bharat during the times of COVID. Thank you for your attention. Thank you. Captain Anuj Nair was an Indian Army officer who was posthumously awarded Mahavir Chakra for exemplary valor combat during operations in Kargil War in 1999. We present a drama to cherish, to be proud and be grateful of Captain Anuj Nair and those brave soldiers who laid down their lives for nation. To enhance this experience of feeling of enthusiasm and patriotism, we have a beautiful dance performance. पर जिन्होंने देशभक्ति को शहादत का अरमान काफी है। लड़ने वाले तो धर्म, जाति, मजहब के नाम पर भी लड़ते हैं, पर यह फौजी लड़ते हैं तो देश की खातिर। बस यह सुकून काफी है। अगस्त 1975 में जन्मे अनुज नायर दिल्ली के एक अस्पताल में पैदा हुए थे। उनके पिता एसके नायर दिल्ली स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में विजिटिंग प्रोफेसर थे और उनकी माँ मीना नायर दिल्ली में साउथ कैंपस में लाइब्रेरियन के रूप में काम करती थी। आर्मी स्कूल के छात्र अनुज नायर एक हुनहार और बुद्धिमान छात्र थे। शिक्षा के साथ वह खेल कूद में भी अव्वल थे। हमारे देश की रक्षा हमारे फौजी करते हैं। क्यों, क्या तुम्हें फौजी बनना है? मैं बड़े होकर फौजी बनूंगा, अपने देश की रक्षा करूंगा। भैया आप और एक फौजी, आप खुद को एक मच्छर से नहीं बचा सकते, देश क्या बचाओगे? हाँ, मुझे मक्खियों से डर नहीं लगता, बस मुझे वो पसंद नहीं है। पता है। पॉपिंस, जॉब एप्लीकेशन का लेटर है, जॉब एप्लीकेशन लेटर है इलाहाबाद से, कल ही इंटरव्यू है, पर वहां पहुंचने के लिए ना कोई बस है और ना ही ट्रेन,
और फ्लाइट भी नहीं है, क्या करें? अरे आराम से रुको, मैं कुछ सोचता हूँ। अरे इतनी सोचने वाली कौन सी बात है, कल इसका इंटरव्यू है, हम कैसे पहुँचेंगे? कल गाड़ी में पेट्रोल भी भरवाना पड़ेगा और फिर वापस भी आना पड़ेगा। नहीं नहीं कोई बात नहीं, अगली बार चले जाना। माँ आप समझ नहीं रहे हो, ये इंटरव्यू मेरे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। पापा मेरे पास एक आइडिया है, थोड़ा सा अजीब होगा, क्यों ना हम गाड़ी से चले, पेट्रोल तो वैसे भी भरना होगा और इसी बार इलाहाबाद भी घूम लेंगे, क्या कहते हो चले? आइडिया तो अच्छा है, चलो सब जल्दी से तैयार हो जाओ, हम इलाहाबाद जाने वाले हैं। हमें इलाहाबाद जाना है, गाजियाबाद नहीं, मजाक मत कीजिए। मीना जी इन गुड्डी हड्डियों में अभी भी जान है, आज तो मैं इसे इलाहाबाद पहुंचा कर ही रहूंगा। थैंक यू पॉपिन। अनुज का पहला बड़ा ऑपरेशन था, उसने पहले भी ऑपरेशंस किए हैं पर ऐसा ऑपरेशन वो पहली बार करने वाला था। नया के इस ऑपरेशन में उसे पिंपल कॉम्प्लेक्स की एक चोटी पिंपल दो को सुरक्षित करना था। यह शिखर समुद्र तल से 15,990 की ऊंचाई पर था, इस शिखर पर चढ़ना बिल्कुल नामुमकिन था। पर अनुज उस समय सेकंड इन कमांड थे, उन्होंने उस शिखर को 6 जुलाई बिना कोई हवाई समर्थन के कब्जा कर लिया। यह समय कारगिल युद्ध का समय था। भैया आपने आखिरकार हमें फोन किया, आपको पता है मैंने आपको कितना याद किया। वैसे आप वापस घर कब आ रहे हो और मेरे लिए क्या लाओगे बताओ ना। अरे बेटे कैसे हो, सब ठीक है ना? पॉपिंस यहाँ सब बहुत अच्छा है, मुझे आज एक बड़े ऑपरेशन के लिए कमांड दिया है, मैं बहुत खुश हूँ। अगर इस शिखर पे कब्जा कर लिया तो कारगिल हमारा ही होगा, पर दुश्मन को ऊंचाई का फायदा है। सच बताऊं तो ये लड़ाई बहुत मुश्किल होने वाली है। डरो मत, अगर ऐसा समय कभी आया जहाँ तुम्हारी सहायता करने वाला कोई ना हो तो बस अपनी आंखें बंद करना और अपने देश के बारे में सोचना, उन बातों के बारे में सोचना जिनके वजह से आज तुम एक फौजी बने हो। थैंक्स पॉपिन। अच्छा पॉपिन कमांडर बुला रहे हैं, जाना पड़ेगा। अच्छा सुनो मेरी यह बातें याद रखना, पहली पीठ पर कभी गोली मत खाना, दूसरी दुश्मनों के हाथों कभी जिंदा मत आना, तीसरी अगर कभी हार जाओ तो घर का रास्ता भूल जाना, अपने देश के लिए फतेह हासिल करना मेरे बच्चे। आप दोनों क्या बातें कर रहे हो, मुझे भी अपने बेटे से बात करने दो। अच्छा अनुज बेटा कैसे हो, खाना खा लिया? अच्छा वहाँ का मौसम कैसा है, ज्यादा ठंडी तो नहीं है? माँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छा मुझे अभी मिशन पे जाना है, मैं बाद में फोन करता हूँ, लव यू माँ। सर दुश्मन ने हम पर हमला करना शुरू कर दिया है। सर लड़ाक पर 4 पाकिस्तानी चोटी के थोड़े से नीचे बैठे हुए हैं और वे हमला कभी भी कर सकते हैं। अपनी अपनी पोजीशन ले लो सब, आई रिपीट सब अपनी अपनी पोजीशन ले लो, कुछ दिखे तो मुझे बताना, अपनी आंखें खुली रखना सब। यस सर। सर हम पे फायरिंग हो रही है। सर टीम 40 पर भी फायरिंग हो रही है। टीम चार्ली, आई रिपीट टीम चार्ली डू यू कॉपी? टीम डेल्टा डू यू कॉपी? आई रिपीट टीम चार्ली डू यू कॉपी? हमें अभी एक खबर मिली है, टीम अल्फा टीम चार्ली और टीम डेल्टा तीनों टीम्स ने अपने कमांडर इन चार्ज को खो दिया है। तो तुमने इनके परिवार वालों को इन्फॉर्म करने कहा? टीम चार्ली के कमांडो इंचार्ज और टीम डेल्टा के कमांडो इंचार्ज के परिवार वालों को बता दिया है। ठीक है, और टीम अल्फा के कमांडो इंचार्ज अनुज नायर उनके परिवार वालों को बता दो, उनका बेटा जवान था, देश के लिए कुछ करना चाहता था और उसने किया,
देश का नाम रोशन किया। अपने ऑपरेशन के समय कैप्टन अनुज नायर ने दुश्मनों के 9 सैनिकों को मार डाला और दुश्मन के 3 मशीन गन पदों को नष्ट कर दिया। उनकी उस बहादुरी पर उन्हें महावीर चक्र प्रदान किया गया। उनके बहादुरी के ऊपर बॉलीवुड इंडस्ट्री ने 2003 में एक हिंदी फिल्म बनाई LOC कारगिल, जिसमें अनुज नायर और बाकी सिपाहियों का योगदान दिखाया गया। बुझा है जिस आंगन का चिराग, उन घरों की दीवारें भी रोई होगी। बोया है जिन माओं ने अपना लाल, वह भी माए कैसे रोई होगी। खुलता हुआ रगों में राणा व शिवाजी वाला लहू, उफान कभी चुकने ना पाए। पन्ना दाय हाड़ा रानी का ये बलिदान, देश कुर्बानी में कलेजा दुखने ना पाए। शेखर संतोष अशफाक की धारा है, यह क्रांति का प्रवाह कभी रुकने ना पाए। 100 करोड़ जनता के दिल में लहराता है ये लाडला तिरंगा, कभी झुकने ना पाए। ऐ मेरी जमीन, अफसोस नहीं जो तेरे लिए सौ दर्द सहे। महफूज रहे तेरी आन सदा, चाहे जान मेरी ये रहे ना रहे। आ मेरी जमीन महबूब मेरी, मेरी नस नस में तेरा इश्क बहे। फीका ना पड़े कभी रंग तेरा, जिस्मों से निकल के खून कहे। पम पम पम, ये देश है वीर जवानों का, बेलों का, मस्तानों का। इस देश का यारो, इस देश का यारो, क्या कहना, ये देश है दुनिया का गहना। पम पम पम, जूता है जापानी, ये पतलून इंग्लिस्तानी, सर पे लाल टोपी रूसी, फिर भी दिल है हिंदुस्तानी। मेरा जूता है जापानी, ये पतलून इंग्लिस्तानी, सर पे लाल टोपी रूसी, फिर भी दिल है हिंदुस्तानी। हर कर्म अपना करेंगे, ऐ वतन तेरे लिए, आजा आजा जिंदू शामी आने के तले, आजा जरी वाले नीले आसमान के तले। चक दे इंडिया, वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम, सुजलाम सुफलाम मलय शीतलाम सस्य श्यामला मातरम। वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम। ये दुनिया, ये दुनिया एक दुल्हन, एक दुल्हन, ये दुनिया एक दुल्हन, दुल्हन के माथे की बिंदिया। ये मेरा इंडिया, ये मेरा इंडिया, हमारा इंडिया, ये मेरा इंडिया। हम लोगों को समझ सको तो समझो दिलबर जानी, जितना भी तुम समझोगे उतनी होगी हैरानी। फिर भी दिल है हिंदुस्तानी, फिर भी दिल है हिंदुस्तानी, फिर भी दिल है हिंदुस्तानी, फिर भी दिल है हिंदुस्तानी। तुझे सलाम, पम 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 पम, तुझे सलाम, पम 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 पम। वंदे मातरम, पम पम पम। आओ बच्चों तुम्हें दिखाए झांकी हिंदुस्तान की, इस मिट्टी से तिलक करो, ये धरती है बलिदान की। वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम। देश रंगीला रंगीला, देश मेरा रंगीला, देश रंगीला रंगीला, देश मेरा रंगीला।
सुना ऊंचा रहे हमारा विजय विश्व तिरंगा प्यारा सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा हम बुलबुले हैं इसकी ये गुलसिता हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा Where the mind is without fear is a poem written by Rabindranath Tagore. The poem is a prayer to God to protect the nation from evil effects. The poem prays to God with all his heart that he should guide the countrymen to work hard, speak the truth, be forward and logical in approach. Let's hear the recital of this poem by Sara Modak of 9th B and aspire for the prosperity of the nation. Dance, as a special art form, knows no bounds and can be understood and felt by everyone. We have another dazzling classical dance performance. Hello everybody. Myself, Zara. I have got this opportunity to share a poem by Sri Rabindranath Tagore, Where the Mind is Without Fear. Where the mind is without fear and the head is held high, where knowledge is free, where the world has not been broken up into fragments by narrow domestic walls, where words come out from the depth of throat, where tireless striving stretches its arms towards perfection, where the clear stream of reason has not lost its way into the dreary desert sand of dead habit, where the mind is led forward by truth into ever-widening thought and action. Into that heaven of freedom, my father, let my country awake. Desh se hai pyar to, har pal ye kehna chahiye, main rahun ya na rahun. भारत ये रहना देश से है प्यार तो हर पल ये कहना चाहिए मैं रहूं या ना रहूं भारत ये रहना चाहिए से है प्यार तो हर पल ये कहना चाहिए मैं रहूं या ना रहूं भारत ये रहना चाहिए सिलसिला ये बाद मेरे यूं ही चलना चाहिए सितार कर दो और बना दो एक सितार राग भारत मुझ पे छेड़ो झंझनाओ बार बार देश से ये प्रेम आंखों से झलकना चाहिए मैं रहूं या ना रहूं शत्रु से कह दो जरा सीमा में रहना सीख ले अमर है सत्य कहना सीख ले भक्ति की इस शक्ति को बढ़